हेलो दोस्तों, आज हम दिखाऊंगा टाटा एसी मेगा का फ़ोन ब्रेक पैड कैसे चेंज करते हैं। चलिए देखते हैं। चैनल को लाइक कीजिए और नया नया वीडियो पाने के लिए ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। पहले ब्रेक शू रहता है कैलीपर में। पहले कैलीपर के ऊपर में एक 12 नंबर नाट रहता है, पहले उससे खोलता हूँ मैं। देखिए, खोल दिया, ऐसे कैलीपर निकल गया। देखिए, पुराना शू लेके कैलीपर के अंदर डाल के पिस्टन को ऐसे रेस से खींचने से वो अंदर घुस जाएगा। देखिए, पूरा घुस गया। अब नया शू डालना है। डिस्क का दोनों तरफ कैरियर में दोनों शू मैं फिटिंग कर देता हूँ। ऐसे लगाना है शू को। उसका बाद फिर से मैं कैलीपर को कैरियर से 12 नंबर नाट से जोड़ दूंगा। देखिए, मेरे को हो गया ब्रेक शू लगाना। देखिए, ये कैसे स्मूथ घूम रहा, पूरा फ्री है।